हेलो फ्रेंड्स, टुडे वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट द फर्स्ट चैप्टर इन स्टैटिस्टिक्स, कलेक्शन ऑफ डेटा। इन प्रीवियस लेक्चर वी डिस्कस्ड अबाउट द डेफिनेशन ऑफ पॉपुलेशन, साइज ऑफ पॉपुलेशन, फाइनाइट पॉपुलेशन, सैंपल साइज ऑफ सैंपल, वेरिएबल कैरेक्टरिस्टिक्स, क्वांटिटेटिव वेरिएबल्स, क्वालिटेटिव वेरिएबल्स। Today we are going to discuss about primary data. The data originally collected by any authorized agency or investigator for the first time are called primary data. So mainly there are two types of data. One is a primary data and second is a secondary data. So when any authorized agency or an enumerator himself appointed by any agency collect a data for the first time, so it is called primary data. Like NSSO, National Sample Survey Organization, this is the authorized agency, and this agency collects the information about India's population. And census study made by government every 10 years. So at that time NSSO appointed a numerator, and a numerator visit to the field and collect the information. So any information which is collected by any authorized agency or a numerator appointed by this agency, that is called primary data. अगर कोई भी government की authorized agency है या वो कोई numerator appoint करती है और वो अगर कोई भी data first time collect करती है तो वो उनके लिए primary data हो जाएगा। जैसे इंडिया की अगर पॉपुलेशन की स्टडी एवरी 10 इयर्स होती है तो NSSO जो है नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन, वो न्यूमरेटर को अपॉइंट करता है। और न्यूमरेटर मींस जो पर्सन न्यूमरिकल डेटा कलेक्ट करता है वो न्यूमरेटर होता है, और वो पॉपुलेशन की इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है तो वो उनके लिए प्राइमरी डेटा हो जाएगा। So there are three methods for collecting a primary data. First is a direct inquiry, second is an indirect inquiry, and third is a method of questioning. Direct inquiry, when an investigator himself or a numerator appointed by him visit personally to the field and collect necessary information is called direct inquiry. So in direct inquiry, when any investigator or a numerator appointed by him himself visit personally to the field and collected information, so such method is called डायरेक्ट इंक्वायरी। तो जब भी आपको इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है, आप खुद जा रहे हो या किसी और को आप भेज रहे हो और वहां से अगर आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हो तो वो डायरेक्ट इंक्वायरी हो जाएगी। इफ एनी पर्सन वॉन्ट टू स्टडी अबाउट द लिविंग कंडीशन ऑफ फार्मर्स ऑफ सानंद तालुका, so at that time this person visit personally to the Sanand Taluka's farmers and collect the information about the living condition of farmers. So such type of inquiry is called direct inquiry, क्योंकि वो खुद farmers को मिला और वहां से उसने information collect की है तो वो उसके लिए direct inquiry हो जाएगी। जैसे आपको 11th कॉमर्स के अंदर एडमिशन लेना है और आप पर्सनल कोई स्कूल के अंदर गए और वहां की एडमिशन प्रोसीजर
What is the fee? What is the syllabus, subject information about timing, uniform? And if you collect the admission procedure total and about all this information personally, it is called primary data. क्योंकि आप खुद गए हैं और आपने first time ये data आपने collect किया है, तो वो आपके लिए हो जाएगा primary data. और उसके अंदर भी आप खुद गए हैं तो वो आपके लिए हो जाएगा डायरेक्ट इंक्वायरी. अब एडवांटेजेस की डिस्कशन करते हैं. एडवांटेजेस, द डेटा ऑब्टेन बाय दिस मेथड आर एक्यूरेट एंड रिलायबल. इन डायरेक्ट इंक्वायरी, इफ एन इन्वेस्टिगेटर हिमसेल्फ विजिट पर्सनली, सो यू कैन ट्रस्ट दैट the information collected by him that is reliable and accurate. क्योंकि numerator खुद गया है या investigator गया है और उसने खुद information collect की है, तो आप सोच सकते हो कि जो भी आपको information मिलेगी वो correct होगी, reliable होगी और या accurate हो सकती है, क्योंकि आप खुद गए हो. जैसे आपको admission लेना है और आप खुद जाके information collect करते हो, तो आपको जो भी इंफॉर्मेशन मिलेगी वो रिलायबल होगी और एक्यूरेट होगी. सेकंड, ड्यू टू फेस इंटरव्यूज अ न्यूमरेटर सॉल्व एनी क्वेश्चंस और डाउट विद रिस्पोंडेंट्स. नाउ इन दिस मेथड अ न्यूमरेटर विजिट पर्सनली टू द रिस्पोंडेंट्स, सो एनी क्वेश्चन in mind of any respondents, any doubt. So here, by giving proper explanation, a numerator solve all the doubts, all the questions of respondents. क्योंकि आप खुद गए हैं, तो अगर आपको जिससे information लेनी है वो respondent के mind के अंदर कोई question है, कोई doubt है, तो आप proper explanation दे सकते और उसके माइंड के अंदर जो क्वेश्चन है और डाउट वो आप सॉल्व कर सकते हो. बाय पर्सनल इंटरव्यूज अ न्यूमरेटर समटाइम्स गेट सप्लीमेंट्री इंफॉर्मेशन व्हेन यू विजिट पर्सनली, सो देयर इज अ चांस दैट अ न्यूमरेटर कैन कलेक्ट अ सप्लीमेंट्री इंफॉर्मेशन. जैसे आपको 11 कॉमर्स के अंदर एडमिशन लेना है और आप स्कूल के अंदर गए, तो आपको एडमिशन की तो इंफॉर्मेशन मिलेगी, उसका फी स्ट्रक्चर क्या है, स्कूल का टाइम क्या है, यूनिफॉर्म क्या है, सिलेबस क्या है, इंफॉर्मेशन मिलेगी. लेकिन आप खुद गए हैं तो कई बार आपको सप्लीमेंट्री इंफॉर्मेशन मिल सकती है कि मैं कितने स्टूडेंट का एडमिशन हुआ, लास्ट ईयर आपके स्कूल का रिजल्ट क्या था, आपके स्कूल में किसने टॉप किया, उसके परसेंटेज क्या है, तो वो आपको सप्लीमेंट्री इंफॉर्मेशन भी मिल सकती है. देन फोर्थ नंबर, दिस मेथड इज मच बेटर व्हेन द फील्ड ऑफ इंक्वायरी इज लिमिटेड. सो व्हेन द फील्ड ऑफ इंक्वायरी इज लिमिटेड, दिस मेथड इज वेरी मच यूजफुल. क्योंकि लिमिटेड जहां पर फील्ड है तो वहां पर डायरेक्ट इंक्वायरी करनी चाहिए. जैसे आप 10th के अंदर थे और आपका जो क्लास टीचर था उसको एक ही क्लास की इंफॉर्मेशन लेनी थी अबाउट अटेंडेंस, हाउ मेनी स्टूडेंट्स आर प्रेजेंट एंड एब्सेंट, तो वो खुद आया और उसने इंफॉर्मेशन कलेक्ट की. तो जब भी फील्ड ऑफ इंक्वायरी अगर लिमिटेड है तो आपको डायरेक्ट इंक्वायरी करनी चाहिए. वही Respondents are unwilling to give particular information, a numerator can collect this information by asking supplementary questions. Sometimes it is possible that a respondents are unwilling to give answers. So at that time, a numerator collect the information by giving indirect question. Suppose आपको किसी की एज जाननी है और वो आपको एज की इंफॉर्मेशन नहीं दे रहा, तो आप उसकी डेट ऑफ बर्थ क्या है वो जान लो, तो उससे आपको
बारे में इंफॉर्मेशन मिल सकती है, या उसने टेंथ कब पास किया था। जब भी उसने टेंथ पास किया होगा उसकी एज 15 to 16 ईयर्स होगी, इससे आप एस्टिमेट लगा सकते हैं उसकी प्रॉपर एज क्या है। और कई बार अगर रिस्पोंडेंट आपको इंफॉर्मेशन नहीं दे रहा, तब उसको गारंटी दो, एश्योरेंस दो कि आपके पास से हमको जो भी इंफॉर्मेशन मिलेगी वो कॉन्फिडेंशियल रहेगी, सीक्रेट रहेगी, उसकी प्राइवेसी रहेगी, तब तो आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो। जैसे पॉपुलेशन की स्टडी होती है, तो जो न्यूमरेटर है हर घर के अंदर विजिट करता है, तो वो प्रॉपर एक्सप्लेनेशन देता है कि भाई हमने हमको गवर्नमेंट ने भेजा है और आप हमें जो इंफॉर्मेशन दोगे वो सीक्रेट रहेगी, हम किसी को बताने वाले नहीं हैं। तो आप ऐसा प्रॉपर एक्सप्लेनेशन देकर रिस्पोंडेंट से आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो। नाउ द डिसएडवांटेजेस, दिस मेथड रिक्वायर मोर टाइम, मोर नंबर ऑफ एन्यूमरेटर। नाउ इन दिस मेथड इन्वेस्टिगेटर हिमसेल्फ और एन एन्यूमरेटर अपॉइंटेड बाय हिम विजिट पर्सनली, अगर न्यूमरेटर हर जगह जाएगा, सो दिस मेथड रिक्वायर मोर टाइम, बहुत सारा टाइम आपका विजिट के अंदर चला जाएगा। और आपको लार्ज नंबर में न्यूमरेटर चाहिए, जैसे इंडिया के पॉपुलेशन की स्टडी होती है तो बहुत सारे न्यूमरेटर अपॉइंट करने पड़ते हैं। और व्हेन द फील्ड ऑफ इंक्वायरी इज वेरी वाइड, दिस मेथड इज नॉट मच बेटर, दिस इज नॉट अ प्रॉपर मेथड। इफ द फील्ड ऑफ इंक्वायरी इज लिमिटेड, दिस मेथड इज मच बेटर, बट व्हेन द फील्ड ऑफ इंक्वायरी इज वेरी वाइड, दिस मेथड रिक्वायर मोर टाइम एंड मोर न्यूमरेटर। This method is more expensive. Why this method is more expensive? Because in this method, maximum enumerator is required. और आपको उतनी सैलरी भी उसको देनी पड़ेगी, उसका रेम्यूनरेशन आपको पे करना पड़ेगा। तो जितने न्यूमरेटर ज्यादा होंगे उतना आपका एक्सपेंस भी बढ़ता जाएगा। The information collected by this method may be less reliable. If the enumerator are untrained, sometimes ऐसा होगा कि investigator खुद नहीं जाएगा, numerator को भेजेगा। If your numerator is trained, honest, so you can collect reliable information. लेकिन आपने जिसको as a numerator भेजा है एंड द न्यूमरेटर इज बिकम अनट्रेन्ड, उसको प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं दी गई, और सपोज वो डिसऑनेस्ट है, उसको प्रॉपर आपने एक्सप्लेनेशन नहीं दिया है, सो समटाइम्स देयर इज अ चांस दैट द इंफॉर्मेशन कलेक्ट बाय अ न्यूमरेटर विच इज लेस रिलायबल, अगर उसको प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं मिली है, डिसऑनेस्ट है, ये पॉसिबिलिटी है कि आपको जो इंफॉर्मेशन मिलेगी वो लेस reliable होगी। So friends, in this lecture we discussed about primary data, the data originally collected by any authorized agency or investigator for the first time are called primary data. There are three methods to collect primary data: direct inquiry, indirect inquiry, and method of questioning. And I hope